अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं जावेद इकबाल हूँ। दोस्तों आज हमारे पास एक बाइक फॉर सेल के लिए आया है। एक बाइक लेकर आए हैं। बड़ा साफ़ सुथरा बाइक है और बिल्कुल न्यू कंडीशन बाइक है जो है ना, बहुत कम चला हुआ है। इसका आपको रिव्यू देते हैं। आपके साथ इसकी डिटेल वगैरह भी शेयर करेंगे। तो आप मेरे साथ रहना है। आपको बाइक का रिव्यू चेक करा साथ डिटेल वगैरह मैं आपके साथ बताता जाऊँगा। तो चलें दोस्तों बढ़ते हैं। तो दोस्तों ये बाइक है होंडा CD70। तो ये आप चेक कर लो। आपको इसकी कंडीशन वगैरह की वीडियो में अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना साफ़ सुथरा बाइक है। बहुत कम चला हुआ है जो ना ना चलने के बराबर है और अप मॉडल बाइक है। देखिए अभी तक कंपनी का स्टिकर इसका लगा हुआ है। साफ़ सुथरा बाइक है। किसी किस्म का कोई काम नहीं है। मैकेनिकली बिल्कुल ओके बाइक है। टायर वगैरह दोनों इसके नए, सीट बिल्कुल ओके है। टैंकी टापी जेनुअन लगे, ब्लैक टैंकी टाप में इसकी जेनुअन टैंकी टापे जो है वो ब्लैक है और इस्लामाबाद का नंबर है। आप इसकी कंडीशन देख लें तो ये बाइक सेल करना चाह रहे हैं। उन्होंने कहा मेरे मोटरसाइकिल का रिव्यू ले लें। वैसे मोटरसाइकिलों का रिव्यू मैं कम ही लेता हूँ, लेकिन अब इन भाई ने कहा है तो मैंने कहा चल मैं ले लूँ, क्योंकि मैं पहले भी 1-2 मोटरसाइकिलों का मैंने रिव्यू लिए हैं, तो इसका भी मैंने कहा ले लेते हैं। वो भाई की कहने पे मैंने इसका रिव्यू ले लिया है। तो आप बाइक चेक कर लें। मैं आपको स्टार्ट करके भी दिखाऊँगा। इसका साउंड वगैरह भी, इंजन इसका बिल्कुल सील पैक है, खुला नहीं है। हर चीज़ इसकी साफ़-सुथरी है, डॉक्यूमेंट वगैरह क्लियर है, इसके फ़ाइल है, इसके भाई के पास कार्ड बना हुआ है और टैंकी पे इन्होंने ये लेदर का जो ये कवर होता है वो चढ़ाया हुआ है ताकि टैंकी पे स्क्रैचेस वगैरह ना आए। बाकी तो आप लोग खुद भी जानते हैं कि होंडा का मोटरसाइकिल जो है ना, पेट्रोल की एवरेज के हिसाब से अगर बात की जाए तो पेट्रोल की एवरेज भी इसकी बड़ी ज़बरदस्त होती है। अच्छी एवरेज देता है और इसकी ड्राइव भी बड़ी स्मूथ होती है। चलने में अच्छा जो है ना बंदा महसूस करता है और बनिस्बत चाइना के। तो ये आपके सामने कंडीशन है मोटरसाइकिल की, आप इसको देख सकते हैं। तो ये बाइक अगर देखना हो तो ये इधर ज़ीरो पॉइंट में एक भाई है, उनके पास है। ऑफिशियल यूज़ होता है, ऑफिस आते हैं इस पे और सिर्फ ऑफिस और घर तक बस ही चलता है। बाकी ये नहीं चलता, खड़ा ही रहता है बाइक। इनका ज़्यादा इस्तेमाल नहीं है। बिल्कुल नया लिया था इन्होंने, 0 मीटर लिया था। तो अब शायद इनका कोई और मोटरसाइकिल बाइक लेने का जो है ना माइंड हो, कोई बड़ा बाइक है लेना चाह रहे हैं ये 15 वगैरह, तो इस वजह से इसको सेल करना चाह रहे हैं। तो इसका सलेंसर जेनुइन है, स्क्रैचेस वगैरह इसमें ज़रूर होंगे, ऐसी बात नहीं है। तो ये इसका टायर कंडीशन भी आप देख सकते हैं कि टायर रिम बिल्कुल साफ़ सुथरा है। आप खुद भी देख सकते हैं इस चीज़ को। तो ये इसके डस्ट वगैरह से पड़ी हुई, थोड़ा सा गंदा हुआ हुआ है, लेकिन बाकी मोटरसाइकिल चलने के हिसाब से बिल्कुल ठीक है। मोटरसाइकिल में काम नहीं है कि ये नहीं कि आपको काम कराना पड़ेगा। आप बस इसको अगर जो भाई अगर कोई लेते भी हैं तो वो सिर्फ चलाएं, कि हमारे स्टार्ट करके चलाएं बस। ये काम नहीं होगा। अभी मैं आपको स्टार्ट करके भी इसको दिखाता हूँ कि कंडीशन इसकी कैसी है। तो दोस्तों ये था मोटरसाइकिल। इसका आपने वीडियो तो आपने चेक कर ली होगी। अब आपसे इसकी डिटेल शेयर करते हैं। ये है 21 मॉडल और 21 मॉडल इस्लामाबाद नंबर है, रिटर्न फाइल है इसकी और कार्ड बना हुआ है। ये भाई 95,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। तो अगर किसी भाई ने लेना हो तो वो रब्ता कर ले। मैं डिस्क्रिप्शन में अपना फ़ोन नंबर दे दूँगा, वीडियो में तो मैंने नहीं दिया हुआ। डिस्क्रिप्शन में फ़ोन नंबर भी दे दूँगा और अपना जो मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है उसका भी लिंक दे दूँगा। तो इंस्टाग्राम पे भी आप राब्ता कर लेना अगर मोबाइल नंबर पे राब्ता नहीं होता। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।